Okay, so now I start with for creating DSN. Okay, the previous class ra me padithile kon na how to connect to the how to creating a database. Now we are now going to study about how to create the user interface. Then we have to connect with the database. The user interface, so we create a small project here. For creating a small project, file, new project, just a minute. Okay, so file, new project, then go for Java application. Next, then give your application name. So give an example, student data. Okay, so finish. Thank you.
so in between I open the SQL server. P at the rate SSW0 at date. तो हमारा जो एर्लियर जो डेटाबेस दैट वी आर क्रिएटेड वी हैव टू ओपन फर्स्ट सो यू चूज योर न्यू क्यूरी Okay, so already we are creating the database. अब जो database हम create किए थे उसका retry कर लेते हैं. तो हमारा जो डेटाबेस था वो चूज कर लेते हैं डेटाबेस दैट वी आर ऑलरेडी क्रिएटेड दैट इज कर मन अच्छे कौ डेटाबेस टा बने चले दिस वन जो डेटाबेस नेम दिशा मन अच्छे डेटाबेस नेम टा कौन बनाई थी माय डीबी इन्फो दिस वन दिस इज आवर डेटाबेस दैट ऑलरेडी वी हैव क्रिएटेड नाउ चेक आवर एप्लीकेशन जो एप्लीकेशन हम बनाए हैं उसको ओपन कर रहे हैं दैट इज आवर डेटाबेस एंड टेबल नेम इज सिलेक्ट कार फ्रॉम student okay so it is my table name that already we created now for connecting the user interface to the database we have to create a DSN okay so what we have to create a DSN the DSN is called as the data source name so how you have to create a DSN For creating a DSN,
फर्स्ट ऑफ ऑल File new project Java, Java application. Next. Student DB. Okay. Now I go for creating a DSN. For creating a DSN, first of all, you have to open a control panel. This is an important thing. See it, control panel. It is a way of creating a DSN, means by using of DSN we can connect our user interface to the database. Open control panel, then choose your large icon or anything that you have to choose. Then go for administrative tools, go for administrative tools. Jo step bujhina ho kahibo. In control panel I open administrative tools, then here you found ODBC data sources. Choose the ODBC data sources. In this way you can create a project. First we are creating a connectivity. Then we have to add, for creating a DSN, choose add option, then drag here, choose your database that you are installed. So I have installed SQL Server Native Client 11.0. I choose this option, then finish. Then it is asking you the data source name, any name you can give. Suppose I give here DSN for student, STU, DSN STU is a data source name. Okay, then I go for disconnect, connect. So where you get the server name? So it is my server name. So I select the server name here. So I pass the server name. Bujhe hoche Shubham, Atmajyoti, Ashish, Manisha, Disha. Yes, sir. Yes, sir. Ethi kohala mo server name ta emti paile jo process ta bataile. Server name paila pare mo next ko jibi. Ethi amara dita option asio, gote hoche with integrated window authentication with SQL Server authentication. Ame choose kariba with SQL Server authentication. SQL Server ra password ta kon achi na ID achi SA password at the installation time ne mu define karchi p@ssw0@d. Eta hola amar password. Eta password ame define karche. Then अमर एटे से जिनस देवी एस ए पी आट द रेट एस एस डब्ल्यू जीरो आर डी एटा हूँ डीएसएन रिंडो आम जो क्रिएट करूचे. नेक्स्ट जदि मोर आई डी पासवर्ड करेक्ट अच्छी तेल मुझे लिखी चेंज डिफल्ट डेटाबेस टू यहाँ क्लिक करी जो डेटाबेसटा मुझे बनई मो डेटाबेस नौ माइ डीबी इनफो. सो आई चूज हियर जो सब करेक्ट अच्छे तेज़ मो डेटाबेस लिस्ट आस माइ डीबी इनफो यहाँ सिलेक्ट कले सिलेक्ट करके नेक्स्ट करी नेक्स्ट कलापर फिनिश जदि सब करेक्ट अच्छी मु फास्ट टेस्ट डाटा सोर्स करी जब टेस्ट करेक्ट है तेल देख टेस्ट कम्प्लीटेड सक्सेसफुल ओके ये ओके दे मोर डीएसएन ए क्रिएट हो गला डीएसएन ना दे
DSNSTU तो आउ थरे देखि देबा नाटा मु नाटा होची DSNSTU तो हमर DSN टा सक्सेसफुली क्रिएट हैला कि नै केमती जानिबा गोटे प्रोग्राम लिखिबा से प्रोग्राम रे हमें कनेक्टिविटी पास करिवा जदि एटा ए DSN को कनेक्टेड हे जाउची तरे जानिबे एटा करेक्ट अछि तबे मु ओपन करूची तो देख मु जो फाइल टा प्रोजेक्ट टा बनै थिले ऑटोमेटिक आसीगला आसीगला परे एटा स्टूडेंट डी भी अछि ए मेन मेथड भीतर मु किछि प्रोग्राम लिखि कनेक्टिविटी पे प्रोग्राम लिखि अच्छा कौन कोडिंग लिखी कनेक्टिविटी पे हम कोडिंग लिखिबा देन एटा होचे एसक्यूएल कनेक्टिविटी कोडिंग टा मु पास करिवे अच्छा ए प्रोग्राम लिखिबा पूर्वरु प्रथमे आमे जो क्लास तुमे बनै थिवो जो ऑटोमेटिक जो क्लास टा क्रिएट हेतिवो ए पैकेज परे आमे डिफाइन करिवा इम्पोर्ट java.sql.star तो ये पैकेज टा डिफाइन कराओ तापर हमें मेन मेथड भीतर गोटे ट्राए डिफाइन कले ट्राए देन आज यू नो दैट इन द प्रीवियस क्लास फॉर लोडिंग ए ड्राइवर वी यूजिंग class.forname son.jdbc.odbc.jdbc.odbc ड्राइवर इज ए क्लास नेम देन ए ड्राइवर टा में लोड करले तो देखिबो नॉर्मल क्लास हैला स्मॉल सी किंतु ड्राइवर लोड करबा को हले एठी हमें कैपिटल क्लास यूज करले son.jdbc.odbc ड्राइवर तो कनेक्शन कौन ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन द डीबीसी कॉलन ओडीबीसी कॉलन डीएसएन नेम एसए जेडीबीसी तबर हमें कनेक्शन होची हमें जो सर्वर सहित कनेक्टेड करवा जो डेटाबेस सहित कनेक्टेड करवा तारा इनफॉरमेशन एटे लगे कनेक्शन कौन ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन जेडीबीसी कॉलन ओडीबीसी देन डीएसएन नेम आम डिफाइन करचे डीएसएन एस टी यू तापर आम सर्वर आईडी और पासवर्ड दब पी एट द रेट एस एस डब्ल्यू जीरो आर डी जदि सब जिन करेक्ट अच्छी मत देख कनेक्टेड जदि सब इनफॉरमेशन इनकरेक्ट कनेक्शन फेल देख अबे मुझे इटा रन करूँ जी Thank you.
देख यदि मोर सब जगह ठीक अच्छे ताले कनेक्टेड एटी सो कला यदि मोर इनफॉरमेशन इनकरेक्ट रहइबो एटी देखला कनेक्टेड यदि इनकरेक्ट अच्छे ताले एटी मो पासवर्ड टा मेटे इनकरेक्ट पास करी ताले रन करी ताल देख ये देखला कनेक्शन फेल्ड कहीं आम ये पासवर्डटा लॉगिन पासवर्डटा मोर इनकरेक्ट अच्छे तेज कनेक्शन जब करेक्ट अच्छे तेल यहाँ अच्छे मैंने मुझे जो डीएसएन टा बनई करेक्ट अच्छे मैंने यहाँ हूँ कनेक्शन कोडिंग क्लास डॉट फॉर नेम यहाँ आम ड्राइवर नेम ये ड्राइवर थ्रु रे आमर यूजर इंटरफेस को डेटाबेस सहित कनेक्टेड करवा कनेक्शन कौन ड्राइवर मैनेजर डॉट गेट कनेक्शन JDBC colon ODBC colon DSN name then ID or password तो यहाँ आम दे कौन ना कनेक्टिविटी नेक्स्ट आम कौन करवा मुझे डिजाइन करुच राइट क्लिक सोर्स जो सॉरी स्टूडेंट DB जो अच्छे ये मुझे राइट क्लिक करी न्यू ये मुझे यूज करी जावा फ्रेम फॉर्म जो फ्रेम तुम एत कोडिंग लिखे ये आम डायरेक्ट चूज कलापर ये फ्रेम नेम आसीज ये मुझे लिखी स्टूडेंट स्टूडेंट इनफो गोटे बनैली फिनिश फिनिश कलापर मैं ये यूजर इंटरफेस आसला ए यूजर इंटरफेस रे मु लेबल पकेबी लेबल लेबल पे हमें कोडिंग लिखले खाली ड्रैग करियो देखो एटा गोटे पैलेट एठी हमर सब कंपोनेंट अछि मु तीनटा जिंस स्टोर करबी केमती स्टोर करबी केम जानी मु तीनटा स्टोर करबी मोर डेटाबेस रे देखो मते ए टेबल ले ही इन्फॉर्मेशन पास करिवार अछि स्टूडेंट आईडी नेम एड्रेस त सेति पे मु तीनटा एठी लेबल डिफाइन करली तीन टा लेबल तीन टा ड्रैग कली आपको मुझे रिनेम करी आम ये राइट क्लिक करवा लेबल उपर एडिट टेक्स्ट करवा एडिट टेक्स्ट करापर ये लिखी स्टूडेंट आईडी एडिट टेक्स्ट स्टूडेंट नेम एडिट टेक्स्ट एड्रेस तीन टा इनफॉरमेशन मुझे रखिली ए तीन टा इनफॉरमेशन पे मुझे तीन टा टेक्स्ट बॉक्स ड्रैग करी एटी टेक्स्ट फील्ड मैं एंटर कोड करीबा टेक्स्ट फील्ड एंटर करीबा तो एटी हमें साइज बढ़ी दबा साइज भी एटी बढ़ी हबो राइट क्लिक एटी प्रॉपर्टीज को जीवा प्रॉपर्टीज को जाई के देखिबा एटी फॉन्ट अछि ए फॉन्ट अंडर रे मु सपोज देली एरियल ब्लैक 14 स्टूडेंट आई डी टे बढ़ी गला फोरग्राउंड कलर कलर भी मुझे चेंज कर पारि ब्लू देली स्टूडेंट आई डी आसला सेम स्टूडेंट नेम चेंज कर देवी राइट क्लिक प्रॉपर्टीज स्टूडेंट नेम रहा मु फोरग्राउंड कलर चेंज करी फोरग्राउंड कलर चेंज है पुणी एटी एड्रेस राइट क्लिक प्रॉपर्टी
देन आई ड्रैग ए टेक्स्ट फील्ड वेयर आई पास द इंफॉर्मेशन सो थ्री टेक्स्ट फील्ड आई हैव टू पास देन राइट क्लिक एडिट टेक्स्ट सो व्वेन यू राइट एडिट टेक्स्ट आ भितर जितकी सब टेक्स्ट थी सब ब्लांक हो गला जमी राइट क्लिक एडिट टेक्स्ट जहाँ भी थी बैकस्पेस मारिक हटेदेव देन आपको ड्रैग करके आम सैज कर देख के कोडिंग लिखा पड़ता है अटोमेटिक कोडिंग रिटर्न हो राइट क्लिक एडिट टेक्स्ट ब्लांक करदे ब्लांक करके ये हमें ड्रैग कर ठीक साइज रे दे देले एबे हमें जो टेक्स्ट फील्ड अछि आरो वेरिएबल सब चेंज करबा राइट क्लिक देन चेंज वेरिएबल नेम एटे देखो वेरिएबल नेम बहुत बड़ा अछि मैं चेंज कर देबी T1 जते शॉर्टर वेरिएबल ना दबो तुमको सुविधा हो आईडी भी दे परिबो मुझे T1 दे चेंज वेरिएबल T2 देन चेंज वेरिएबल T3 तापर गोटे बटन मुझे ऐड करी गोटे बटन आड कली द राइट क्लिक एडिट टेक्स्ट बटन ना देवी एटी इनसर्ट रहला इनसर्ट ऑप्शन इनसर्टिंग पे मैं एटी कोडिंग यूज करी अच्छा आर कोडिंग केमती लिखा हबो आमे नॉर्मली बटन ना इवेंट अंडर रे कोडिंग लिखुले तो ये भी हमती इवेंट रे कोडिंग लिखा हाँ कि इवेंट को जीवा पाई बहुत सहज ये राइट क्लिक करवा इवेंट एक्शन एक्शन परफॉर्म आउ थरे देखौची राइट क्लिक करिवो इनसर्ट उपरे इवेंट एक्शन एक्शन परफॉर्म तो नाउ वी आर इन द कोडिंग सो फर्स्ट एक्सेस जो यूजर इंटरफेस रे जो वैल्यू दबा ताको हमें आनी के वेरिएबल स्टोर करिवा तो प्रथम से हमें डिफाइन कले स्ट्रिंग वेरिएबल स्ट्रिंग आईडी इक्वल्स टू टेक्स्ट बॉक्स नाम है देजे T1 ओके सो T1 डॉट गेट टेक्स्ट सो गेट टेक्स्ट इज यूज्ड टू रिट्राइव द टेक्स्ट फ्रॉम T1 एंड स्टोर इन द वेरिएबल आईडी देन स्ट्रिंग name is equals to t2 dot get text string address equals to t3 dot get text okay so now we retrieve all the value from the form and store in a variable bujhela porjonto subham disha yes sir yes sir okay so now next point is what I have to define a connectivity matlab eti connectivity code likhiyau padibo मैंने इनफर्मेसन आने की वेरिएबल स्टोर कले वेरिएबल रु डाटा नहीं कि स्टोर करी कौटी ना
डेटाबेस रे स्टोर करी तो डेटाबेस रे स्टोर करिया को हेले फर्स्ट मते कनेक्टिविटी डिफाइन करिया पड़िवो तो कनेक्टिविटी पई मठी दे देली ट्राय एंड कैच पके देली तो आ पूर्व रे मते कोन करिया पड़िवो ना इंपोर्ट करिया पड़िवो ए पैकेज परे मु एठी कोडिंग भितरे डिफाइन करिवी इंपोर्ट जावा डॉट एसक्यूएल डॉट स्टार एति मु डिफाइन कर देली डिफाइन कला परे एबे मु इंसर्टिंग कमांड लिखिवी इंसर्टिंग कमांड पे मु लिखिवे एठी प्रिपेयर्ड स्टेटमेंट PSTMT is a object, prepare statement is a class, con dot con dot prepare statement. तो ये मु कोडिंग लिखी कौन कोडिंग लिखी ना इंसर्ट कोडिंग लिखा हम इंसर्ट इनटू स्टूडेंट मो टेबल ना हूँ स्टूडेंट आम चेक कर करदे टेबल ना कौन अच्छे ना स्टूडेंट अच्छे तो मैं कोड लिखिली इंसर्ट इनटू स्टूडेंट कॉलम नेम हमें पास करिवा स्टूडेंट आईडी स्टूडेंट नेम एड्रेस ए ADDRESS देन वैल्यूज हमें कोठु आनिवा टेक्स्ट बॉक्स रो आनिवा एबे किंतु हमको वैल्यू जाना नहीं तो आम के वैल्यू पास करा अच्छे तीन टा वैल्यू पास करा अच्छे तो तीन टा वैल्यू पे मुझे तीन टा क्वेश्चन मार्क देवी क्वेश्चन मार्क तो ये क्वेश्चन मार्क रे वैल्यू कौट आसो ना से लिखे PSTMT डॉट सेट स्ट्रिंग PSTMT dot set string तो एटा होची हमरा तीन टा पारामीटर आला तो फर्स्ट पारामीटर को वैल्यू पास करी ना आईडी रे जो डाटा अच्छे तो एठी आईडी पास कर ली सेमते सेकंड रे कौन शो करी ना PSTMT dot set string तो सेकेंड पारामीटर मु पास करी कौन मोर अच्छी नेम तो कमा नेम सेकेंड पारामीटर मोर नेम स्टोर हम से थर्ड पारामीटर PSTMT डॉट देन सेट स्ट्रिंग तो थर्ड पैरामीटर रे मो एड्रेस स्टोर करबी तो मोर एसक्यूएल रो सब इनफॉरमेशन स्टोर हे गला एबे मो एसक्यूएल स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करबी एग्जीक्यूट करे पय मो लिखले INT काउंट इक्वल्स टू PSTMT डॉट एग्जीक्यूट अपडेट PSTMT dot execute update माने मोर ए जो प्रिपेयर स्टेटमेंट रो जो स्टेटमेंट अच्छे एठे मु स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करी एग्जीक्यूट कला पर जेंते हमें डाटा जतला इंसर्ट करतले से लिखुतला 1 रो अफेक्टेड 4 रो अफेक्टेड तो जहां भी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होबो एठे गोटे इंटीजर वैल्यू स्टोर होबो तले मु एठे लिखिबी इफ जो इंटीजर वैल्यू टा आसीबो यदि काउंट टा मोर ग्रेटर देन 0 होला दैट मींस माय वैल्यू इज इंसर्टेड सो हाउ यू हैव टू सो द वैल्यू
आमर भैल्यूटा शो करने कन्फर्मेसन दरकार से गोटे मेसेज बक्स डिफाइन करी जे जे ऑप्शन पेन डॉट सो जे ऑप्शन पेन डॉट सो मेसेज डायलॉग मेसेज डायलॉग मुझे लिखी दिस गोटे मेसेज पास करी डाटा सेव्ड सक्सेसफुली जदि मोर डाटाटा स्टोर नहला ताले एल्स ब्लॉक रे एग्जीक्यूट हबो जे ऑप्शन पेन डाटा नॉट सेव्ड सक्सेसफुली एबे मु रन करछि देख एटा राइट क्लिक रन फाइल टाइम नंबर ना लेटा कोडिंग है गला खाली हमें आउटपुट आ देखिए ओके आउ टाइम हो बने डा मो नेक्स्ट क्लास रे देखिए इडा इंस ऐ ऐसी वाला कल देख दियो ये मु पास कली A002 स्टूडेंट नेम सपोज आशीष आड्रेस सपोज BBSR इनसर्ट देख डाटा सेव सक्सेसफुल ये देखेगा आम SQL रे चेक कर डाटाटा अच्छे कि नहीं SQL स्टेटमेंट अच्छी आम ये देखीद देख आम यूजर इंटरफेस रे डाटा देले एटी आसिक डाटाबेस रे स्टोर होगा ओके सो यहाँ मुझे आउ थे प्रोग्राम टा तुमको काली बुझेबी आउ थे बुझे कि नेक्स्ट पुणी स्टार्ट करी ओके ये भिडियोटा जो पठेबी आउ थे आज टे देखीदब हेल्ले तुम रिकल हो काली क्लास आसा पूर्व ये भिडियोटा मस्त देख है बुझे मनीषा देख है ठीक है चलो Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Welcome.